आरएसएस ने यह भी कहा था कि भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना में जो अलायंस टूट गया वो नहीं टूटना ये भी कहा था लेकिन क्या आरएसएस की बात बीजेपी के लोग मानते हैं खास करके मोदी शाह आरएसएस एक जमाने में बीजेपी की मातृसंस्था थी मातृसंस्था आरएसएस ने बीजेपी को बढ़ाया है एक नैतिक ताकत दिया लेकिन 10 साल में बीजेपी के शीर्ष नेता जो है उसने अगर पहला काम कौन सा किया होगा तो आरएसएस को खत्म कर महाराष्ट्र में जिस प्रकार से खेल हो गया शिवसेना तोड़ दी राष्ट्रवादी कांग्रेस तोड़ दी एनसीपी तोड़ दी अशोक चौहान से लेकर अजित पवार तक एक नाथ शिंदे और एकनाथ शिंदे के साथ सभी भ्रष्टाचारी जिनको ये बीजेपी के लोग जेल में डालना चाहते थे ये सभी को अपने पार्टी में लेकर वो महाराष्ट्र के ऊपर और सत्ता पे पूरी तरह से कब्जा लेना चाहते थे लोगों ने उसको ठुकरा दिया इस अजीत पवार को और अशोक राव चौहान को मोदी जी जेल में डालने की भाषा कर रहे सत्तर हजार करोड़ का सिंचन घोटाला डिफेंस में आदर्श घोटाला ऐसे बहुत से घोटाले ये जो हमारे में एक मंगा पोपट लाल बैठा है वो तो दर दिन एक नया तगुफा लेकर आता था ना अर्षद मुश्रिफ से लेकर प्रताप सरनाई तक यशवंत जाधव तक भावना गवली तक एक शिंदे तक उसके लड़के तक ये सभी को भारतीय जनता पार्टी ने अपने वॉशिंग मशीन में डाल ये कोशिश की कि देश में और महाराष्ट्र हम रहेंगे अब जो आरएसएस है उनका कहना उसको नहीं लेना चाहिए था उसको नहीं लेना भाई ले लिया ना आपने क्या किया कल तो भी मैं सरसंघ चालक के पास सुन रहा था लोक सेवक को अहंकार नहीं होना चाहिए भाई अहंकार की सभी मर्यादा तो मोदी और जी ने तोड़ दी है और उसके चपेट में आर एस आ गया है तो आप क्या करोगे क्या आप में बगावत करने की हिम्मत है अगर है तो भारतीय जनता पार्टी में आपके जो लोग बैठे हैं, शिवराज सिंह चौहान हो नितिन गडकरी जी हो बहुत से लोग हैं क्या वो बगावत करेंगे मोदी और जी के खिलाफ जिस तरह से भ्रष्टाचार को पाला है पोसा है देश को बर्बाद किया है मणिपुर से लेकर कश्मीर तक बातें करने से क्या होगा और लिखने से क्या होगा लिखते हो तो हम भी है सामना में लेकिन हम एक्शन के लिए तो ये आर एस एस को देश के हित में ये भूमिका लेनी होगी उनके लोगों को जो तो बीजेपी में है बैठे है चुप बैठकर देशित नहीं है गडकरी जी बैठे है चुप बैठे राजनाथ सिंह जी आरक्ष से जुड़े हैं योगी जी आरक्ष से जुड़े हैं और देश में दो तानाशाह ईस्ट इंडिया कंपनी गुजरात के लोग देश में भ्रष्टाचार को बढ़ावा दे अरे सच क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए मैं नहीं बोलूंगा लेकिन आपने अभी बात छेड़ी है तो बात दूर तक निकल जाए बोलिए कश्मीर की बात कही कश्मीर में भी प्रधानमंत्री कह रहे थे कि शांति होगी लेकिन ऐसा कुछ नहीं और उद्धव प्रधानमंत्री मणिपुर अब जाएंगे मोहन भागवत के बोलने के बाद प्रधानमंत्री मणिपुर जाएंगे अरे मोहन भागवत भी नहीं गए ना मणिपुर मोहन भागवत गए मणिपुर में मोहन भागवत जी गए कश्मीर में हम उनसे उम्मीद करते हैं अगर मोदी शाह और उनकी ईस्ट कंपनी के लोग नहीं जाते तो आप जाइए हम आपके साथ आएंगे आने को तैयार है देश की सुरक्षा का मामला है आप नेतृत्व करिए ना हम आपके साथ रहेंगे देश हित के लिए बातें करने से क्या होगा सर बहुत साल आपके बातें हम लोग सुन रहे हैं तो राज्य सभा की सीट देने की बात हुई है ने, ने, और ये नाराज है छगन भूषण नाराज है बात ऐसी है कि आप अजित पवार की पत्नी हैं अब बीजेपी और अजीत पवार उनको भेज देंगे आर एस क्या करेगा आरएसएस की बात पर हम चर्चा कर रहे हैं ना अजीत पवार के पास सुमित्रा पवार जी को राज्यसभा भेजने के लिए वोट कम है ज्यादा उतना वोट उनका तो बीजेपी भी के मदद से अजीत पवार की पत्नी जाए बीजेपी भी के मदद से क्या करेंगे विरोध करेंगे खुलकर करें विरोध करेंगे मुझे बताइए तो से वोट हारे हैं अब एक हफ्ते से कोशिश की जा रही है कि सीसीटीवी दिया जाए सीसीटीवी नहीं दिया जा रहा है उसको गायब गायबा है जो चोर होता है वो पहले सीसीटीवी कैमरा खत्म करता है तब चोरी करता है चोर होता है वहां के जो रिटर्निंग ऑफिसर है वंदना सूर्यवंशी ऑफिसर ऑफ महाराष्ट्र स्टेट बीजेपी की मदद क्या करेंगे विरोध करेगी खुलकर विरोध करेगी मुझे बताइए अड़तालीस वोट से हारे हैं अब एक हफ्ते से कोशिश की जा रही है कि सीसीटीवी सीसीटीवी दिया जाए सीसी नहीं की जा रहा उसको बता है उसको गायब है जो तो चोर होता है वो पहले सीसीटीवी कैमरा खत्म कर चोरी करता है चोर होता है वहां के जो रिटर्निंग ऑफिसर है वंदना सूर्यवंशी मोस्ट ऑफिसर ऑफ महाराष्ट्र स्टेट आप उनका पूरा इतिहास देखिए वंदना सूर्यवंशी का वो क्या है उसका इतिहास क्या है सबसे भ्रष्ट अधिकारी अगर महाराष्ट्र केडर में कहीं होगी वो वंदना सूर्यवंशी है और उसने अमूल का जो निर्णय है जो दुष्प्रकाश से दिया है वो मुख्यमंत्री के दबाव में दिया सर हम कोर्ट का दरवाजा खटखटाने वाले हैं हम कोर्ट में जाएंगे हम चुनाव लेके चार महीने में परिवर्तन करेंगे सर वंदना सूर्यवंशी कहां जाएगी जो अधिकारी है जिसने सीसीटीवी फुटेज बंद कर दिया अंदर वाईकर के सब रिश्तेदार मोबाइल लेकर घूम रहे थे ये किसकी जिम्मेदारी थी सीसीटीवी फुटेज अगर वो नहीं मिल रहा है वहां तो ये वंदना सूर्यवंशी वहां की जो रिटर्निंग ऑफिसर है चुनाव अधिकारी इनकी जिम्मेदारी है ये सब खपला ये वंदना सूर्यवंशी ने किया है उसका पूरा इतिहास मेरे पास सामने आया है जलदी मी एक्सपोज कर करून 40... तरी सुद्धा काही पुढे हालचाल तक्रार दाखल केली त्याच्यावर होत नाही होईल ना पोलीस असतील किंवा निवडणूक निर्णय एकनाथ शिंदे राज्याचे मुख्यमंत्री आणि त्यांची गुलामी करणारे अधिकारी वंदना सूर्यवंशी असतील किंवा पोलीस अधिकारी त्यांना हा निकाल पचणार नाही ही चोरी पचणार नाही मी तुम्हाला आत्ता सांगतो त्यांना दुलाभ होणार आहे वंदना सूर्यवंशीचा राजकीय प्रशासकीय इतिहास हा वादग्रस्त आहे वंदना सूर्यवंशीचा संपूर्ण तुम्ही कार्यकिर्द पहा मी देतो तुम्हाला कोणाच्या दबावाखाली तिने काम केलंय काय भ्रष्टाचार कशा चोऱ्या माराल लफंगीगिरी केलेली आहे मे मराठी पासून सर्वत्र रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट पर्यंत अशा व्यक्तीला खास विजय बसवण्यात आलं आणि सीसीटीव्ही फुटेज मिळत नाही तिची जबाबदारी आहे या वंदना सूर्यवंशी <स्थाँगा> रवींद्र वायकरचे नातेवाईक नातेवाईक मित्रपरिवार मोबाईल मध्ये काय फिरत होता तिला काय रोखलं नाही ते म्हणतात पोलिसांचं काम होतं पोलिसांचं काम असेल किंवा नसेल आपण तिकडला प्रमुख होतात निर्णय आपण जाहीर केलाय सीसीटीव्ही फुटेज आपण दिलं पाहिजे पोलिस तर टोलवाटोली करताय पोलीस कसती टोलवाटोलवी किंवा वंदना सूर्यवंशी करतील टोलवाटोली या प्रत्येकाला आरोपीच्या पिंजऱ्यात उभं राहावं लागेल महाराष्ट्रात सत्तांतर होईल तसं भविष्यात यशा सुद्धा होत आहे मी आता सांगतो केव्हा या सगळ्यांना या प्रत्येक गोष्टीचा जबाब द्यावा लागेल अमूर कीर् कीर्तीकर विजयी झालेले उमेदवार आहेत वंदना सूर्यवंशी यांच्या जो मुख्यमंत्र्यांनी दबाव आणलेला आहे त्या आपल्या कर्तव्याला जागलेल्या नाहीत त्यांचा जो इतिहास आहे अशा प्रकारचा तो इतिहासच त्याने पुढे झाला जाग्यात जाणार आहात नक्कीच अमोल कीर्तीकर विजयी घोषित होतील याची मला खात्री आहे सुमित्र पवार यांना राज्यसभेवर राष्ट्रवादी काँग्रेस पाठवत आहे छगन भुजबळ महाराज केले गटाने असं आहे की हा अजित पवारांच्या घरातला माल ए माहिती मोदी का परिवार नाही आहे अजित पवार का परिवार हे पार्टी बी अजित पवार का परिवार बरोबर आहे मोदीचा परिवार काय मोदी म्हटले परिवार निकालो बरोबर ना आता अजित ने सांगायला पाहिजे आता निवडणूक झाली सुनेत्राबाई आता परिवार निकालो पण सुनेत्रा पवारांनी निवडणूक लढली त्या निवडणूक हातल्या आता त्यांना राज्यसभेत जायचं असेल ना त्यांच्या पक्षाचा निर्णय छगन दुष्बळ यांची सुद्धा राज्यसभेत जायची इच्छा असं मी वाचतोय आणि ऐकतोय पण शेवटी त्यांनी ज्या पक्षाचं नेतृत्व स्वीकारलेलं आहे अजित पवारांचं त्यांनी निर्णय घ्यायचा आहे मंत्री व्हायचे प्रफुल्ल पटेलना राज्यसभेवर जायचं आहे छगन भुजबळांना अशा अनेक गोष्टी त्या पक्षामध्ये आहेत शिंदे गटामध्ये आहेत हळूहळू हे सगळे गट जे निर्माण झाले त्या सुद्धा दुफळ्या मास्त

लेकिन सरकार तो दो लाख की देखिए सरकार प्रधानमंत्री के पास यही काम है अगर कोई मरता है तो एक लाख दो तो लाख तीन लाख दे दो जान बचाने की कोई योजना नहीं है कश्मीर में हत्याए हुई दो लाख दे दो बिल्डिंग गिर गई दो लाख दे दो आग लग गई मर गए दो लाख दे दो प्रधानमंत्री का यही काम बचा है और कुछ नहीं लेकिन कोई ठोस प्लान आपके पास है लोगों की जान बचाने के लिए सुरक्षा के लिए कुछ नहीं प्रधानमंत्री खुद सुरक्षा के घेरे में घूमेंगे आज देखा मैंने फरवनिस की सिक्योरिटी बढ़ाई है कौन उनको हाथ लगा रहा है भाई की सिक्योरिटी और बढ़ा गई पूरा पुलिस फोर्स फरविश की सिक्योरिटी में पूरा एसपीजी प्रधानमंत्री के सिक्योरिटी में घंटा मर रही जहां वहां फायदा क्या चलिए पच्ची तो पड़ी मालिकास बैठे उसको